Previously on Home Sweet Home. Lali lal ho raha mamla. Na. Sarak band kar. Bhago. Marare, hello sir. Oh, what the hell? No. Oh, what? Okay. Balak hai ye ladki balak. Kya kar rahi hai chori? Tera lover hai ye? भाई साहब ये स्टैचू ने कती डरा रखे भाई, ये स्टैचू जीतता है यार। देखो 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 हंसी, वो ड्रामी जिंदा हो गई, आई एम डेफिनेटली श्योर ऑफ इट। ओ भाई कितनी चंद्रमुखी, मुझे पता है तू अभी मरी नहीं है। ओ बेटे दी जान, कुछ नहीं कर पाई चेन। अबे क्या हो रहा भाई ये, टू बी कंटिन्यूड ऑन एपिसोड 2। Yo ho, hey fellas, Bees Boy here, और हम लोग वापस आ गए हैं Home Sweet Home Episode 2 के साथ। तो Episode 1 की एंडिंग बहुत ही बुरी हुई थी क्योंकि हमारी जेन को हमसे छीन लिया गया था, हालांकि वो पूरी गेम में भगने लग रही थी हमसे दूर। Home Sweet Home की चंद्रमुखी ले गई थी उसे अपने साथ। Home Sweet Home काफी डरावनी है, ठीक है, तुम्हें मानना पड़ेगा ये बात। इस गेम से हम काफी रिलेट कर सकते हैं क्योंकि ये हमारे इंडियन भूतों और प्रेत आत्माओं से काफी रिलेट करता है, तो या डरने में और मजा आता है। लेट्स बिगिन। ओह, दैट मस्ट बी टिम। डैम जेन, हेलो टिम। ओह जेन, हे इट्स डू, इज टिम देयर? ही हैज बीन आंसरिंग हिज सेल। ओह हेलो डू, नो टिम्स नॉट हियर। He left early today. Something came up and he rushed out. He said he'd call me when he was done. यहाँ कौन बैठा है सोफे पे? But he hasn't called yet. इसका बॉयफ्रेंड. पता था मुझे, जेन. Really? It's Songkran day and he's still working? I thought you two made plans to spend your Songkran at Chiang Mai. We were supposed to. We packed last night and everything, but then this thing came up and you know Tim, he's all about his job these days. तभी तूने को बॉयफ्रेंड बनाया. I don't think we can make it now, but whatever. What did you want to talk to him about? Nothing really. I was going to ask you guys to buy me some stuff from Chiang Mai, but I guess you're not going anywhere for the holidays then, huh? I guess not. Well, I'll keep myself busy though. I've been meaning to do some gardening in the yard. Maybe it's the time. Well, that sounds fun. And I wouldn't worry about Tim too much. He just got promoted and he's very excited about it. As for me, I'm not doing anything over the holiday either. So hey, if you need a hand with your gardening, I'm just a call away. Oh, I'll be fine. Flirting? I wouldn't want to bother you. Mar bottle mar. It wouldn't be a bother. Ye pitega. Friends are for. Ha, friends. Anyway, I better get going. I'll talk to you soon though. Okay, thanks, dude. Bye. Bye. Matlab टीम ऑफिस में बिजी है तो देख खुद अपनी लाइन क्लियर कर रहा है। ए जेन, क्या ड्रामा है तेरा? है? वैसे ट्रैफिक एक्सीडेंट्स, unfortunately the number of traffic accidents during this year's Songkran festival is not less than last year's. 900 vehicles have been impounded. There are already 603 accidents reported today. ओके, मुझे लगा तू हॉरर मूवी वगैरह देखेगी, ये क्या बकवास? न्यूज़ में इंटरेस्टेड है तू? डैम जेन। ओके शुभम, फिर से फोन। हेलो। वो क्या ट्रांजिशन। ओके, सो रियल। व्हाट नाइटमेयर, ये कैसा नाइटमेयर? जेन तेरे लिए नाइटमेयर है, ये कहना चाहता है तू? हैं? यही होता है जब तुम अपने लव्ड वंस को अटेंशन नहीं देते। spinning daru chadai hogi, kahan pe hai tu pehle ye bata hai? apne office mein hai tu? nahi, kamre mein hai, ye to apne ghar pe hi to hai. find jane, right? find jane guys, phir se. apne loved ones ko hamesha attention do, nahi doge to yahi hoga. aur use dekho jo phone kar raha tha jane ko, beta tu to pitega, mera friend bol rahe hain. ruk ja. bhai kaisi
रात हो रही है, ये कहाँ हेल वगैरह में हो क्या तुम? नर्क वगैरह में हो? ये लाल कैसे हैं बादल? जेन्स ड्रॉइंग, वो की वहीं पे रखी है। ओके, वापस खेल के इसे अच्छा लग रहा है। यस लो, वैसे मेरे को एक चीज कहनी पड़ेगी, होम स्वीट होम एपिसोड 2 लैग नहीं कर रहा बिल्कुल भी। वो होम स्वीट होम 1 के साथ ही कोई प्रॉब्लम थी यार, मैं वही कहूँ। इतनी हैवी गेम्स खेलता हूँ मैं, मेरा पीसी हैंडल क्यों नहीं कर पा रहा? देखो ये गेम बिल्कुल भी लैग नहीं कर रही, कितनी स्मूथ चल रही है। आई लाइक इट। ओके लेट्स गो। ओके, डराने के लिए तैयार। ओके ठीक है। कप कपा क्यों रहा है तू? इसका हाथ क्यों कप कपा रहा है? तेरे को बीमारी है कोई? ये घर तो और भी अच्छा हो गया अब। जेन, जेन्स डायरी। The same old excuse, all that socializing, it's all for a bright future. How long do you have to keep drinking it all away, my dear? कैसे नाम है ये? तो ये बहुत एक्साइटेड थे इस ट्रिप के लिए। टिम क्या किया तूने? ऑफिस से छुट्टी ले लेता थोड़ी सी, और मत दे अटेंशन गवार। भाई अपने लव्ड वन को अटेंशन देना बनता है यार। लॉक पड़ाइए। ओ कहाँ है फोन? नीचे। उसी मेरे दोस्त का होगा, गाली सुनानी पड़ेगी उसे। है तो मेरी वाइफ से दूर रह, चेप होने की कोशिश कर रहा है। अंधेरा हो रहा है भाई, सूर्य ग्रहण की बात हो रही है। अच्छा सूर्य ग्रहण ही हो रहा है फिर बाहर। ओके, यहाँ पे कहीं चाबी है, गिव मी दैट। फोन किसका आया था? ओके पहले इस रूम में देखते हैं कोई है। भाई साहब कितनी दारू की बोतलें, पियक्कड़ रहते हैं इस घर में। लेटर ऑफ सस्पेंशन। फोन आ गया भाई, फोन आ गया। पहले फोन पिक करते हैं। Hey Tim, I've been trying to reach you, man. What happened? Did you turn off your phone? Your colleagues, they're worried about you. So am I. You really need to take it easy with the drinks. Sorry. Look, man, I'm sure if you need a talk, we all want you to be yourself again. We're rooting for you. उसने अभी बोला ड्रिंक मत करियो, ये उस टाइम गुट्टी लगा रहा है। ठीक है भाई ठीक है, ड्रिंक पे कंट्रोल इतनी जल्दी नहीं होता, पर हम कोशिश करेंगे। कॉन्टैक्ट्स हैं तो। ओ भाई यहाँ कैसे अंधेरा हो रहा है, मेरे को वहाँ नहीं जाना। ऊपर चलते हैं जेन के रूम में। हाँ अभी तक तो कोई डरावना पंती हुई नहीं, तो मैं थोड़ा सेफ फील कर रहा हूँ। हेलो जेन्स डायरी। हाँ ये जेन के पीछे कौन पड़ गया था भाई? सांडवांड ड्रीम देख रही थी ये, किसी वुडन हाउस पे गई। ओ भाई माय लिटिल बुक ऑफ हैप्पीनेस। ये जेन किसी तांत्रिक वांत्रिक के चक्कर में पड़ गई थी आई थिंक, क्योंकि इनकी रिलेशनशिप वैसी अच्छी नहीं चल रही थी। आराम से, क्या हो रहा है? चक्कर आ रहे हैं क्या दारू की वजह से? इट्स गेटिंग वर्स। बीमारी अपने डायमेंशंस बदलेगा क्या अब तू ऐसे? हाँ आ गए हम डेंजरस जगह। ये वही फॉरेस्ट है जहां पर जेन उठी थी। Damn, it's dark. They can't see a thing. फ्लैशलाइट मिलेगी अब हमें। Please change mention in her diary. हाँ भाई तो उसकी डायरी में यही प्लेस थी। फाइंड द वे आउट ऑफ द फॉरेस्ट। ओ भाई वाओ फ्लैशलाइट। हॉरर गेम्स का यही होता है, जहां पे अंधेरा वहां पे तुम्हें फ्लैशलाइट प्रोवाइड कर देंगे। गिव मी दैट फ्लैशलाइट बॉय, गिव मी दैट। यस अब लग रही है ये भयंकर हॉरर गेम। तैयार हो जाओ भाई जंप स्केयर्स के लिए। ओ हाय, मुझे पता है आपने मेरे को डराने की कोशिश करी, लेकिन मैं नहीं डरा। बीस बॉय शुभ है मेरा नाम। ओ नो एनिमल्स कटे पड़े हैं। व्हाट काइंड ऑफ एनिमल? शेर, शेर ही होगा। या भूत जैसी कोई चीज नहीं होती, शेर है शेर। मेरे पीछे तो कोई ना है भाई। अरे मशरूम, इसे देख के तो मेरे को लास्ट ऑफ अस की याद आ गई। शिफ्ट टू रन जरूर।
ऐसे ही टाइम पे ऑप्शन दोगे तुम भागने का, है ना, ताकि मैं भागूं और ये जंप स्केयर मेरे को या ऑफ गार्ड पकड़ ले। इसे बंद करो तुम, मेरे को बकवास ना सुननी। लेकिन कैंपिंग चल रही थी यहाँ, कैनिबलिज्म, डेफिनेटली कैनिबलिज्म चल रहा था यहाँ पे। यहाँ पे कुछ आदिवासी लोग बैठे थे, अब वो मुझे पकड़ेंगे, मेरी टांग काटेंगे यार। अ पीस ऑफ मिस्टीरियस फोटोग्राफ, मेरी जेन के पीछे पड़े थे ये। नहीं, मेरी जेन को मत काटना यार। हेलो भाई, सारी हथड़ियाँ फाथड़ियाँ निकली पड़ी हैं इसकी, तो डेंजरस हो रखा है मामला। बस हेलो भाई साहब, लालटेन ले रखी है उसने। यस, गिव मी दैट, दे, मैं थप्पड़ मार दूंगा, दे, यही तो चाहिए मुझे। क्यों भाई, तेरे को कुल्हाड़ी मिल रही है, चाहे जंप करना पड़ जाए तुझे, चाहे कुछ ही करना पड़ जाए, ले ले उसे अभी यार। कार्टून में मजा आएगा, फाइटिंग गेम बनाओ ना इसे। मैं सिर्फ डर के भागता रहूं क्या, मैं कुछ नहीं कर सकता है यहाँ पे, ले ही नहीं रहा है इसे। आई थिंक मुझे कोई स्टूल वगैरह चाहिए, तब मैं वो एक्स ले पाऊंगा मेरे हिसाब से तो। इस अंधेरे फॉरेस्ट में ये बंदा चल भी कैसे रहा है भाई? अगर हम ऐसे किसी फॉरेस्ट में चले जाएं, मैं तो सही बता रहा हूँ, एक केव वगैरह ढूंढ लूंगा, जैसे ये पत्थर है, यहाँ चुपचाप बैठ जाऊंगा, हिलूंगा नहीं बिल्कुल भी। भाई चलना इम्पॉसिबल हो जाता है, कोई बंदा कैसे चल सकता है? तुम सोचो, तुम बस इमेजिन करने की कोशिश करो कि तुम हो ऐसी जगह। ओए, ये डंडा मिल गया। यस, गिव मी दैट डंडा, अब आएगा मजा, भिड़ लो। हेलो, कोई नहीं आएगा अब। अरे ये क्या है, कट द ट्री। अच्छा, इसके लिए मेरे को एक्स चाहिए। अब मैंने डंडा लिया है, कोई जंप स्केयर मारेगा। यहाँ पे कौन है? ओह हेलो, यहाँ पे मैं नहीं जा सकता। अरे मुझे इस गेम में किसी गर्ल कैरेक्टर का सपोर्ट मिल सकता है प्लीज? मुझे डेफिनेटली एक गर्ल कैरेक्टर चाहिए। आई मीन जेन है, पर वो तो खुद ही खोई हुई है, वो मेरा क्या सपोर्ट करेगी? मैं ही उसे ढूंढने लग रहा हूँ। आह, क्रो डराने की कोशिश करते हुए। नाइस, हमें एक्स मिल गई, अब आएगा मजा। प्लीज हाथ में रख। यार तू हाथ में क्यों नहीं रख रहा पागल, हाथ में रखना, काट डालेंगे जो भी आएगा। ओके, ये क्रोस डराने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? आ, कुछ गिरा। वो हेलो, ऊपर से किसने गिरा? चिकन, मेरी चिप्पू। सब ठीक है, हमें सिर्फ वहां जाना है, पेड़ गिराना है। अरे ऊपर कोई था, ऊपर कोई था। कुल्हाड़ी निकालना। ये कुल्हाड़ी क्यों नहीं निकाल रहा? अब कुल्हाड़ी निकाल के रखेगा तो वो डरते रहेंगे तेरे से पागल। कट द ट्री। वाओ, क्या खतरनाक है भाई साहब, चार में कट गया ये। ए, बहुत ही बढ़िया कती, मतलब यार इस कुल्हाड़ी को तू जोड़ भी सकता है वापस भाई? नहीं जोड़ सकता, मुझे इस पेड़ पे चढ़ना पड़ेगा। लेट्स गो। ओ मेरी, हाँ मैं वही कहूँ, मेरी लाइट, अच्छा ऑफ ऑन कर सकता हूँ मैं, ऑन ही रखनी है, ऑफ तो मैं क्यों करूँगा। ये कोई शॉपकीपर था यहाँ पे। पीस ऑफ पेपर, स्पिरिट रिक्वायर्स कंजम्पशन, इफ यू मैनेज टू कम्युनिकेट विद द स्पिरिट दे विल टेल यू स्पेसिफिकली व्हाट दे वांट, इफ यू कैन नॉट कम्युनिकेट डायरेक्टली विद द स्पिरिट्स हाउएवर It is wise to offer them any food that you can provide. Dumpling! It doesn't need to be anything fancy. The important thing is that you are offering food with a kind and pure heart. Okay. Bhai dumpling leke chalo. Kya hai ye? Paan? Paan pasand hai usse. Andar kuch khane ke liye hai. Ooh. Toh main isse save kar sakta hun? वो मानना पड़ेगा इसके सेकंड एपिसोड में काफी इंप्रूवमेंट करी है इन्होंने। लेकिन एक बात कहनी पड़ेगी, हम यहाँ तक आ गए और कोई खतरनाक जंप स्केयर नहीं आया, सब नॉर्मल चल रहा है। अबे कहाँ जाना है मुझे, खाई है क्या आगे? सेव तो हो गई मेरी गेम, पर जाऊँ कहाँ मैं? ओह इस साइड सब सही चल रहा है। आवाज, ये खचर खचर कर, भाई बच गया मैं। ओके, ये थोड़ा सा ठीक था, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कोई पत्थर फेंकेंगे वो। अबे तुम भूत हो, पत्थर क्यों फेंक रहे हो? भूत हो तुम, सामने आओ, डराओ ना मुझे।
पागल लोग पत्थर फेंक रहे हैं। ओहो, यहाँ पे पत्थर फेंक फेंक के मारा होगा इन जानवरों को, गंधीले लोग। जाम, बहुत सारा खून, आई लाइक इट, मुझे खून खराबा बहुत पसंद है। अरे ओए, व्हाट, ये क्या है, रेड रेड। ओए, किसी ने पॉटी करी मेरे मुंह पे, तो गंधीलो। मुझे पता है तुम खेत में जाते हो, पर सीरियसली किसी के मुंह पे, डिस्गस्टिंग, हाइजीनिक नहीं हो तुम लोग बिल्कुल भी। ओह, कैंप आ गया एक और भाई, ये बहुत सारे आदिवासी लोग हैं, ये मेरी टांग के चक्कर में है। ओए, क्या हुआ था, क्या हुआ था कुछ। ओए, क्या ये एलियन, वो किसी का मुंह है, कोई इंसान है ये, पता नहीं, इग्नोर करो इग्नोर करो। ओहो, भाग गया वो, खा लिया भाई, पता नहीं कहाँ उड़ गया वो। पागल औरत, ओके, वो मेरे को भी ऐसे ही फपेड़ने के चक्कर में थी, लेकिन जैसे तैसे हम बच गए, आगे निकलो। कोई औरत है इसमें, अरे चंद्रमुखी भी नहीं है, और ये तो कुछ और ही आइटम है भाई, उड़ रहा है जो। हेलो, जम, पानी, अरे बिजली से डराओगे अब। कहाँ पे आ गया मैं, ये इट हैज समथिंग रिटन ऑन इट, स्वीट होम। ओके, जाना कहाँ पर हमें, रास्ता बंद हो गया मेरे लिए। अरे भाई, कितने सारे जानवर तो मार दिए उसने, जानवर का फूड खा खा के बोर हो गई होगी वो, अब उसे मेरा फ्लैश चाहिए, मेरी टांग के पीछे पड़ी है वो। कोई नहीं, अरे एक इंसान, हेलो सर, जिंदा हो आप, हेलो सर, मर गया भाई ये तो, ये जिंदा होगा, पीछे से पकड़ेगा मुझे, भागो, सॉरी सर। अरे मैं भाग ही नहीं सकता, अच्छा यहाँ से, और गढ़ई है भाई, इनमें से कोई जगेगा, यार देखना। ओए क्या भाई, डेंजरस, सबको चूस गई वो। ओए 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 ओए, आवाज आ रही है गंदी सी, पंडित बोल रहा फिर से, कोई रिचुअल वगैरह तो नहीं निभा रहे ये। ओए ओए ओए, गायब हो गया वो, जादूपंथी। भाई ये चीज सही है वैसे, जो ये पीछे ये जो वो चला रहे हैं ना मंतर मुंतर से, अब ऐसा पता है, मैं बताता हूँ बेस्ट हॉरर गेम कैसे बना। अबे और जा रहा है कोई ऊपर, मैं बताता हूँ इस सिचुएशन को और डरावना कैसे बना सकते हो। अब तुम इस मंतर को ना तेज करते जाओ, बिल्कुल तेज, वॉल्यूम बिल्कुल बढ़ा दो कि कान फट जाए, और उसके बाद जंप स्केयर दो कोई। तुम लोगों को यार गेम जेम बनानी आवे भी है। ओहो, इधर जाना है, ठीक है, ये बिजली डरा रही है मुझे तो। हमें डरा वरा तो कुछ नहीं रही, बालक वाली गेम है, टूट गया भाई वो तो, मुझे वो जल गया यार, आग लग गई भाई। ओए आत्माएं, बहुत सारी आत्माएं, आत्माएं किसको पसंद नहीं है, हॉरर गेम में आत्माएं तो पसंद है सबको। अरे अंधेरा हो गया, लोडिंग हो गई यार, डराया नहीं पर यार, वो मैंने एक बार आई मेरे सामने और उसे लगा मैं डर गया, लॉल, डरा थोड़ी था मैं, वो तो धप्पा हो गया था मैं थोड़ा सा। पकड़, कोई रिचुअल निभा रहा है भाई, ये आदिवासी लोग ना रिचुअल निभाते होंगे। मेरे पीछे है क्या कोई, अभी भी आत्माएं उड़ रही हैं मेरे पीछे, चलो कोई नहीं, किसी का घर। अबे कोई गोस्ट नहीं है, पता है ये ना रिचुअल जो निभाते हैं ना ऐसे, जो अभी भी जंगलों में रहते हैं, वो सच में ऐसे काम करते हैं, अपने आप को तकलीफ दे के रिचुअल्स निभाना। ओ भाई, उनके तो रिचुअल बहुत डेंजरस होते हैं, देखे भी ना जाए। लेकिन उस वुमेन का समझ में नहीं आ रहा, ओहो देख रहे हो सारी आंतड़ियां निकाल रखी है। क्या पता ऐसा हो कि ये आदिवासी लोग बच रहे हैं उस वुमेन से, क्योंकि हमने पीछे डेड बॉडीज देखी ना, तो ऐसा होगा ये चुपचाप यहाँ पर रह रहे होंगे, लेकिन फिर अचानक से वो वुमेन आ गई और सबको चूसने लगी, खाने लगी, मतलब आउटलास्ट वाली फीलिंग आ रही है यार थोड़ी थोड़ी ना। अब हम घर में जा रहे हैं, अब शुरू होगा मेन सीन, देखा खुल गया गेट मेरे लिए, कितने अच्छे लोग हैं। अब जो होम स्वीट होम पार्ट वन की एंडिंग में जो औरत आई थी वो मिलेगी अंदर, डर लग रहा है लेकिन लेट्स गो। चंद्रमुखी,
आ गया मैं मेरी वाइफ को लेने। डर लग रहा है। अरे बंद क्यों कर दिया रे। गार्लैंड, अ सर्कल मेड ऑफ फ्लावर्स ऑफन यूज्ड इन रिलीजियस ऑफरिंग्स। यार ये ना वही ना मैं कह रहा हूँ ना। फोर्थ पीस ऑफ अ पिक्चर। अबे दो पीस और मिलने थे क्या मुझे। जीन डायरी, जेन यहीं आई थी, वो इसी वुडन हाउस की बात कर रही थी। तो वो ऐसे फॉरेस्ट में से चल के आई थी भाई, वो भी और ये पति भी इसका, दोनों डेंजरस। इनका दिल बड़ा कैड़ा है, मेरे बस की तो ना आया ऐसे चलना। It was really late when Tim got back last night. He said he had to go for a drink with his boss. ये टिम मक्कार है, थोड़ी अटेंशन देता है, बॉस बॉस के पीछे पड़ा हुआ है, उसके तलवे चाट ले तू अपने प्रमोशन के लिए। Tim is not much of a drinker. He said it would have been rude to refuse. I understand that he needs to socialize. I am such a generous person. Had to give myself a little compliment. But on the other hand, I would rather him come back and be with me. It's fine to respect your boss, but he should respect me and my wishes even more. यही तो बात होती है शादी के बाद भाई, बैलेंस बनाना ही सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है। सबको टाइम देना पड़ता है, बॉस को टाइम नहीं दोगे तो वो लात मार के बाहर निकाल देगा, फिर खाना कैसे आएगा टेबल पे। पता है अगर वेस्टर्न कॉन्सेप्ट होता ना इस हॉरर गेम का तो इतना डर ना लगता, लेकिन ये ना हमारे इंडियन रिचुअल्स से बहुत ज़्यादा फेमिलियर है तो ज़्यादा डर लग रहा है, क्योंकि कहानियाँ सुनी हुई हैं हमने बहुत डेंजरस डेंजरस। एक्सक्यूज मी। ज़रूर ज़रूर, आप शोर मचाते रहो। सेकेंड पीस ऑफ अ पिक्चर। ओके, माला ही माला, टेल ऑफ अ गार्लैंड। भाई बहुत बड़ी माला होती होगी ये। ये नीचे का पार्ट है उस माला का। ये क्या है, हॉरर कॉमिक। ओहो हॉरर कॉमिक उठाते ही गड़बड़ हो गई, सॉरी यार। किसी ने गेट बंद करा, कौन है गेट बंद का। खामाई का, कहां से आया ये भाई, ऊपर तो टीन है। और खून आ गया क्या, हेलो कोई है। डरने लग रहा मुझे, थोड़ा सा लग रहा है। कम ऑन शुभम भाई, इस घर में इतना अंधेरा है ना, ये देखो कुछ नहीं दिख रहा। मेरी फ्लैशलाइट भाई अगर खराब हो जाए ऐसे टाइम पे, तुम्हारी फ्लैशलाइट भाई क्या करोगे तुम। ओए होल, चंद्रमुखी। हाउ मेनी टाइम्स डू आई हैव टू टेल यू, डिड योर हैंड गेट अ क्रैम्प? Is that why you're so stiff? You're hopeless. What's the point of being my grandchild if you can't pull it off? What a waste. Look at your little sister. Can you show her how to do it? Excellent. Okay, arm a bit higher. Yes, yes. Now bend your knees a little more. Oh, that is terrific. You look wonderful. Look at her. You're such a natural. If you become famous someday, don't forget about me. अच्छा एक, ओ भाई खुल गया गेट खुल गया आराम से। वैसे एक बात तो है यार, देखो जो क्लासिकल डांसेस होते हैं ना वो बड़े प्यारे होते हैं, है? लेकिन हॉरर गेम्स और हॉरर मूवीज की वजह से वो डरावने लगने लगे हैं आजकल की जनरेशन को। आई मीन अगर कोई तुम्हारे सामने ऐसे कर रहा है भाई। चंद्रमुखी की याद नहीं आएगी तुम्हें? वो अपने बच्चों को एक प्यारा सा क्लासिकल डांस सिखा रही थी, कितनी अच्छी और क्यूट मूवमेंट थी वो। लेकिन हॉरर, डर लग रहा है मुझे वो मूवमेंट देख के भी। ये थी वो दो सिस्टर्स, बॉइल्ड एग्स। जी हाँ, हमारे पास कुछ होना चाहिए ना ऑफरिंग के लिए। अबे ले पागल, ले लेना। चल भाई नहीं लेना तुझे तो। इधर कोई, ओह लॉक, उधर मेरे को चाबी मिलेगी आई थिंक। लेट्स गो। हेलो, यहाँ पे डांस सीख रहे थे वो लोग। एक और पिक्चर, थर्ड पीस ऑफ अ पिक्चर। फर्स्ट सेक्शन ऑफ एन आर्टिकल अबाउट ऑफरिंग। ओ तो यहाँ पर स्पिरिट्स की बात हो रही है। अगर तुम्हें स्पिरिट्स की ब्लेसिंग चाहिए तो बहुत ईजी चीज़ है, तुम्हें वो कैंडल लाइट करनी पड़ेगी और वो इंसेंस जो वो खुशबूदार अगरबत्ती होती है, और उसके बाद तुम्हें ऑफरिंग देनी पड़ेगी। ऑफरिंग के लिए कुछ भी दे सकते हो तुम, या तो खाना पीना या फिर एक चीज़ है डांसिंग। डांस करो ब्लेसिंग मिलेगी। पता नहीं मुझे किसे खुश करना पड़ेगा। मैं अपने डांस मूव्स दिखाऊंगा तुम्हें, पता नहीं है मैं बहुत अच्छा डांसर हूँ, जिसको नहीं पता। ओए होए, फाइंड द पीसेस ऑफ फोटोग्राफ। मेरे को सारे मिल चुके हैं,
पजल सॉल्विंग आ गई हॉरर गेम में भी. डन. इससे क्या होगा? फोटोग्राफ ऑफ टू डांसर्स. डरा क्यों रहे हो फिर? कुछ हुआ इससे? ओहो कुछ हुआ. वो गेट खुल गया आई थिंक. की है बैक डोर की. यस. हाँ भाई किसे देखना है मेरा. सॉरी. मर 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 मर. कुछ ले. अबे मैं कह रहा था उस एक्स को ठीक कर लेता तू. ज़ॉम्बी. ओ भाई मैं कह रहा था उस कुल्हाड़ी को ठीक कर ले तू पागल. तो पहले वो वुमेन इनका खून चूस गई और उसके बाद इन्हें जिंदा कर रही है मेरे पे अटैक करने के लिए. बहुत बढ़िया. ओ भाई डरा दिया. अ ट्रेडिशनल मेडिसिन. ओहो मुझे अपनी हेल्थ ठीक करनी पड़ा करेगी. ये तो सही है. आर टू यूज हीलिंग आइटम. अरे ये तो सही चीज है यार. ये तो सच में एक एक्शन गेम लग रही है. मेरे को वेपन्स मिल रहे हैं. डैम अब आएगा मजा. यही चाहिए था. ये काफी इंप्रूवमेंट करी है इन्होंने अपनी पिछली गेम से अगर कंपेयर करें तो. तो इसका मतलब ज़ॉम्बीज मिलेंगे हम उन्हें मार पाएंगे. नेल्स मिल गई मुझे. लेट्स गो. तो मुझे को वो घूम रही वो छोरी. क्या आइटम है वो? हमें ये गेट खोलना है. इस गेट के पीछे भी कोई मिलेगा क्या? पता नहीं. ये हम जानेंगे नेक्स्ट एपिसोड में. लीव अ लाइक अगर आप लोग एक्साइटेड हैं इस सीरीज के लिए और मैं मिलूंगा आप लोगों से होम स्वीट होम एपिसोड 2 के नेक्स्ट एपिसोड में. गुड बाय. यो कैसी लगी वीडियो? मैं आप लोगों को एक सजेशन देता हूँ. अगर आप लोग ऐसे ही गेमिंग कॉन्टेंट और देखना चाहते हो तो आप लोगों को ना सब्सक्राइब कर देना चाहिए. उससे क्या होगा ना कि आगे आने वाली मेरी जो भी बेहतरीन वीडियोज हैं जो मैं डालने वाला हूँ वो आप लोग गलती से भी मिस नहीं करोगे. तो इंतजार किस बात का? करिए ना सब्सक्राइब.